ਖੇਤੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਵੱਲੋਂ ਜੀਆਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਨਿੱਕੇ ਜਿਹੇ ਸੱਦੇ ਤੇ ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਕਵਰ ਕਰਨ ਲਈ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹੋ। ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਪੱਖ ਰੱਖਣ ਲਈ ਸਾਡੇ ਸੂਬਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨਰਭੈਰ ਸਿੰਘ ਢੁੱਡੀਕੇ ਜੀ, ਸੂਬਾਈ ਮੀਤ ਪ੍ਰਧਾਨ ਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਵਾਲਾ, ਸੂਬਾਈ ਜਨਰਲ ਸਕੱਤਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਵਾਲਾ, ਨਰਭੈਰ ਸਿੰਘ ਢੁੱਡੀਕੇ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਸੂਬਾਈ ਜਨਰਲ ਸਕੱਤਰ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਅੱਖੜਾ ਜੀ, ਸੂਬਾ ਖਜ਼ਾਨਚੀ ਵਿੱਚ ਸਕੱਤਰ ਸਾਡੇ ਹਰਮੇਸ਼ ਸਿੰਘ ਢੇਸੀ, ਸੂਬਾ ਪ੍ਰੈਸ ਸਕੱਤਰ ਜਤਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸ਼ੀਨਾ, ਸਾਡੇ ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਖਜ਼ਾਨਚੀ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਸੰਧੂ ਸਾਹਿਬ, ਯੂਥ ਵਿੰਗ ਦੇ ਕਨਵੀਨਰ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਭੁਪਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਲੌਂਗੋਵਾਲ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀਰ ਨਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਪਟਿਆਲਾ। ਤੋ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਰੂਬਰੂ ਹੋ ਰਹੇ ਹਾਂ ਔਰ ਮੈਂ ਨਰਭੈਰ ਸਿੰਘ ਢੁੱਡੀਕੇ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਜਿਸ ਇਸ਼ੂ ਤੇ ਅੱਜ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਬਣਾਈ ਹੈ ਉਸ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਜੀ ਹੈ, ਅੱਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਹੈ ਉਹ ਸੰਯੁਕਤ ਮੋਰਚੇ ਦੀ ਲੜਾਈ ਜਿੱਤ ਕੇ ਆਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਦੌਰ ਚੱਲਿਆ ਉਸ ਬਾਰੇ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਸਾਡੀ ਕਿਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਚੋਣਾਂ 'ਚ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਕੋਈ ਉਮੀਦਵਾਰ ਖੜ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਕਰੂ। ਦੂਸਰਾ, ਜੋ ਸੰਯੁਕਤ ਸਮਾਜ ਮੋਰਚਾ ਬਣਿਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗੀ। ਇੱਕ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਅਪੀਲ ਕਰਾਂਗੇ ਵੀ ਸੰਯੁਕਤ ਸਮਾਜ ਮੋਰਚੇ ਵਾਲੇ ਸਾਥੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਲੰਮਾ ਟਾਈਮ ਲੜੇ ਆ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮਾਮਲੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਅਜੇ ਅਧੂਰੇ ਪਏ ਆ, ਅਜੇ ਅੰਦੋਲਨ ਵੀ ਜੇ ਕਹੀਏ ਤਾਂ ਅੱਧ ਵਿਚਾਲੇ ਆ ਸਾਡਾ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਸਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਵਾਪਸ ਪੁਰਾਣੀ ਪੁਜੀਸ਼ਨ 'ਤੇ ਆ ਜਾਣ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਸੰਯੁਕਤ ਮੋਰਚਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚਲਾ ਸਕੀਏ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ 32 ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਗਠਜੋੜ ਬਣਿਆ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਵੇਂ ਬਣਾਈ ਰੱਖੀਏ। ਇਹ ਅਸੀਂ ਦੋਨੇ ਪਾਸੇ ਅਪੀਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹੜੇ ਕੋਈ ਸਾਥੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਵੀ ਬੋਲ ਰਹੇ ਆ ਜਾਂ ਦੂਜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਇਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਯੁਕਤ ਮੋਰਚੇ ਦਾ ਇਕੱਠਾ ਰਹਿਣਾ, 32 ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦਾ ਇਕੱਠਾ ਰਹਿਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਅਪੀਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਉਹ ਇੱਧਰ ਮੁੜਨ। ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਮੁੱਦਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੀ ਸਿਆਸਤ ਹੈ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸਾਡੇ ਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਵਾਲਾ ਉਹ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਡਿਟੇਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਗੇ। ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਦੋਸਤੋ, ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ ਨੇ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰਤਾ, ਫਿਰ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਲੇਟ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤਾ, ਅਸੀਂ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਕਿਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਉਮੀਦਵਾਰ ਨਹੀਂ ਉਤਾਰੇਗੀ ਅਤੇ ਨਾ ਹੀ ਸਾਡੀ ਜਥੇਬੰਦੀ ਸੰਯੁਕਤ ਸਮਾਜ ਮੋਰਚੇ ਦਾ ਹਿੱਸਾ, ਬਲਕਿ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਜਾਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਚੋਣ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਉਤਰ ਰਹੇ ਆ ਆਪਣੀ ਇਸ ਪੁਜੀਸ਼ਨ ਨੂੰ ਮੁੜ ਵਿਚਾਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਅਤੇ ਵਾਪਸ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਚੋਣਾਂ ਨੇ, ਤੋ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਇਹ ਹਰ ਇੱਕ ਵੋਟਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਵਾਲ ਹੁੰਦਾ, ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਵੀ ਇਹ ਸਵਾਲ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਵੋਟ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਤੋ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਕੁਛ ਮੁੱਦੇ ਆ ਸਾਡੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ, ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਬੁਨਿਆਦੀ ਮੁੱਦੇ ਆ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਇਸ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਇੱਕ ਜਨਤਕ ਮੁਹਿੰਮ ਚਲਾਵਾਂਗੇ ਔਰ ਮੁੱਦਿਆਂ ਨੂੰ ਉਭਾਰਾਂਗੇ, ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਮੁੱਦਿਆਂ ਨੂੰ।
जिंदे च सब तो पहले नंबर ते ता जिहड़ा साडा इह हरे इनकलाब दा खेती मॉडल आ, इह हरा इनकलाब नहीं हरा घल्लू घरा साबित होया, इहदी थां ते कुदरत ते किसान पक्की जिहड़ा खेती मॉडल आ उह उसारिया जावे ते इस कारपोरेट पक्की खेती मॉडल नूं जिहड़ा रद्द आ उह कीता जावे जिन्हें साडा हवा पानी मिट्टी सब जिहड़ा उह पलूट कीता। उस इहदे नाल जुड़ी हुई गल कि जिहड़ा लैंड सीलिंग एक्ट हैगा उहनूं सख्ती नाल लागू कीता जावे और जिहड़ी वाधू जमीन आ उह छोटे किसानां ते बेजमीनां दे विच जिहड़ी हैगी आ उह वंडी जावे। इस तों अगे पंजाब दे विच बेरोज़गारी ते नशा एक बहुत वड्डा मुद्दा, नशे दा कारण जिहड़ा हैगा उह बेरोज़गारी आ ते बेरोज़गारी वास्ते जिहड़ा जिहड़ा सनअतीकरण दी उह जरूरत आ, खास करके खेती आधारित सनअत जिहड़ी हैगी आ पंजाब दे विच उह चाहीदी आ। पर सनअतीकरण तां ही हो सकदा जे साडे सोमियां दे उप्पर साडे तकनीक दे उप्पर और साडी मार्केट दे उप्पर जिहड़ा साम्राज्जी कब्जा उह हटूगा। इस करके जिहड़ा विदेशी पूंजी साडे देश जिन्नी भी लगी आ उह जब्त करके उहदा जिहड़ा कौमीकरण हैगा उह कीता जाणा चाहीदा। तो इस तों इलावा जिहड़ा रुजगार का मसला उह हल जिहड़ा नहीं हो सकता। रुजगार के तीनों खेत्र ने, उद्योग आ, जमीन आ ते सेवावां दा खेत्र आ। तीनों खेत्रों के विच जिहड़ी आ उह कारपोरेट की दखलंदाजी आ। सेवावां दे खेत्र साडे स्कूल कॉलेज हॉस्पिटल लगातार उह प्राइवेट किए जा रहे हैं, इस करके उत्थे जिहड़ा पक्का रुजगार जिहड़ा नहीं मिल रहा है। जिहड़े उद्योग आ उह लगातार पंजाब दे विचों जिहड़े बंद हो रहे ने ते जमीन जिहड़ी हैगी आ असीं खेती कानून इसे करके रद्द करवाए आ कि उह साडी जमीन दे उप्पर वी कारपोरेट जिहड़ी अख हैगा उह रख रिहा। इस तों इलावा होर बहुत सारे मामले ने, जाति दाबे दा मामला हैगा, लिंगक वितकरे दा मामला कि औरतां नूं जिहड़े बराबर दे अधिकार, जायदाद समेत हरेक खेत्र जिहड़े बराबर दे अधिकार जिहड़े आ उह होणे चाहीदे आ। जनतक वंड प्रणाली दा नूं जिथे वधिया तरीके नाल लागू करना चाहीदा उत्थे उहदा घेरा जिहड़ा हैगा उह विशाल होणा चाहीदा। तो यह कुछ मामले ने, होर भी कुछ मामले ने, तो इन्हां मामलों नूं लैके असीं जिहड़ी कंपेन आ चलावांगे। जिथों तक मैं गल जिथों शुरू की कि वोट का जिहड़ा मामला पंजाब दे विच जिन्नियां भी सियासी तरह चोण मैदान च उतरियां ने वो कोई भी इस एजेंडे ते काम नहीं करदियां ते ना ही इहनूं लागू करना चाहुंदियां ने। इस करके असीं सद्दा दिंदे आ कि किसी नूं भी वोट ना करो, जे कोई फिर भी चोण बूथ तक जाना चाहुंदा तो वह नोटा का बटन दबा दे ते किसी भी जिहड़ी इस तरह की पार्टी जिहड़ी थोड़े मुद्दियां ते ना लड़दी आ ते ना ही इहनूं हल करना चाहुंदी हैगी आ उन्हां दे पिछे लाइनां च खड़न दी जिहड़ी जरूरत आ उह नहीं गी। तो इन्हां मुद्दियां नूं असीं एक जनतक कंपेन दे राहीं लैके जावांगे, एक इत्थे परचा छापांगे लखां दी गिनती च ते उह असीं वंडांगे और आउण वाले दिनां च वी जिहड़ा लोकां नूं संघर्ष दे उप्पर जिहड़ा अपना ध्यान आ उह केंद्रित करन दा जिहड़ा हैगा सद्दा देवांगे। ते इस तों इलावा क्योंकि साडा जिहड़ा इह मोर्चा चल रिहा हैगा संयुक्त किसान मोर्चा, संयुक्त किसान मोर्चे ने एक इतिहासक लड़ाई लड़ी आ और इतिहासक लड़ाई जीती आ और सारियां दी एकता करके जिहड़ा सीगा वह संभव होया। ते हजे बहुत सारे मामले पेंडिंग ने जिवें एम एस पी नूं कानूनी अधिकार बनाउण दा और स्वामीनाथन कमीशन दे सी टू प्लस 50% दे तहत जिहड़ी खरीद आ उहदी गरंटी करवाउण दा। इस तों इलावा होर बहुत सारे इशूज़ ने, साडा लखीमपुर खीरी वाला जिहड़ा दोषियों नूं सजावां दिवाउण वाला मामला हैगा उस च साडी कानूनी लड़ाई भी चलनी हैगी आ और जमीनी पद्धर ते भी जिहड़ी लड़ाई हैगी आ उह लड़न दी जरूरत आ। तो इन्हां सारे मसलियां नूं लै के हजे आउण वाले दिनां च संघर्ष असीं विढ़ना हैगा। पर जिहड़े कुछ साडे सज्जण जिन्हां ने संयुक्त समाज मोर्चा बना के चोणां वाले पासे गए आ ते कुछ सज्जण जिहड़े चोणां वाले पासे नहीं गए गे उहनां बारे जिहड़ी चिक्कड़शाली कर रहे हैगे आ उहनूं किसे भी तरीके नाल असीं वाजब जिहड़ा उह नहीं समझदे गे। असीं समझदे हाँ कि जिहड़ी एकता साडी आ उह बणी रहिणी चाहीदी आ, जिथे संयुक्त समाज मोर्चे वाले जिहड़े साडे सज्जण ने उह अपना फैसला मुड़ विचारन वापस आ जाण, उत्थे जिहड़े उहनां बारे चिक्कड़शाली कर रहे हैगे आ ते इह ठीक नहीं हैगा। उहनां सारे लोकां दा बहुत सत्कारयोग लोग ने एक अहम रोल इस सारी मूवमेंट दे विच जिहड़ा उह रिहा हैगा। तो इस करके जिहड़ी चिक्कड़शाली दीआं कोशिशां ने असल दे विच इह जिहड़ी लोकां नूं एक उम्मीद की किरण जागी आ संयुक्त किसान मोर्चे तो कि संघर्ष के मैदान दे विच संघर्षां राही उन्हां दे हक्कां की राखी कर सकदा हैगा, उहनूं तोड़न दीआं कोशिशां ने जिहड़ी चिक्कड़शाली हो रही हैगी आ जिहनूं असीं जिंदी निखेधी करदे हां और असीं संयुक्त किसान मोर्चे की एकता वास्ते जिहड़े लगातार हैगे आ उह जतनशील रहांगे। ਨਾਲ ਹੀ ਜ
ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਦਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਆ ਉਹਦੇ ਚ ਇੱਕ ਅਹਿਮ ਮੁੱਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਜਾਰੀ ਰੱਖੋ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪਾਣੀਆਂ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਹੈ। ਕਿਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਦਾ ਸਟੈਂਡ ਆ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪਾਣੀਆਂ ਦਾ ਮਸਲਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਰਿਪੇਰੀਅਨ ਨਿਯਮ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਹੱਲ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਔਰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਹੈੱਡ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਅਧਿਕਾਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਾਰੇ ਹੈੱਡ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਕੇਂਦਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਬਜ਼ਾ ਹੈ ਔਰ ਜੋ ਪਾਣੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉਸ ਪਾਣੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਰਾਇਲਟੀ ਮਿਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਔਰ ਇੱਕ ਅਹਿਮ ਮੁੱਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਆ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਦਿੱਤੀ ਜਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਔਰ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਦੇ ਜਿਹੜੇ ਇਲਾਕੇ ਲਾਗ ਦੇ ਸੂਬਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨੇ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਔਰ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹਦਾ ਵਿਕਾਸ ਕਰਨ ਲਈ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਚੇਚੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਯਤਨ ਕਰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ। ਧੰਨਵਾਦ। ਦੋਸਤੋ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਕੀਕੀ ਮੁੱਦੇ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਮੁੱਦਿਆਂ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਸਾਰੇ ਮਾਹੌਲ 'ਚ ਆਪਣੀ ਜਾਗਰੂਕਤਾ ਫੈਲਾਉਣ ਲਈ ਔਰ ਸੰਘਰਸ਼ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਕੰਪੇਨ ਕਰਾਂਗੇ। ਬਾਕੀ ਗੱਲਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਈਆਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਲਈ ਅਸੀਂ ਓਪਨ। ਆਨੰਦਪ੍ਰੀਤ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਜੇ ਤਿੰਨ ਖੇਤੀ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਅਸੀਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਲੜੇ 1947 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਸੀ ਕਿ ਸਾਰੀਆਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਇਤਿਹਾਸ 'ਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਹੋਇਆ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਮੰਨ ਲਈਏ ਕਿ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਧਿਰ ਬਣਾ ਕੇ ਮਸਲੇ ਹੱਲ ਹੋਣੇ ਆ ਤਾਂ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਲੋਕ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ 350 ਤੋਂ ਉੱਪਰ MP ਚਾਹੀਦੇ ਸੀ, ਰਾਜ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ 125 ਤੋਂ ਉੱਪਰ MP ਚਾਹੀਦੇ ਸੀ। ਪਰ ਇਹ 40 ਤੋਂ 50 ਪਾਰਲੀਮੈਂਟਰੀ ਹਲਕਿਆਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮੂਵਮੈਂਟ ਸੀ, ਭਾਵੇਂ ਅਸਰ ਇਹਦਾ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਸੀ, ਪਰ ਇੰਨੀ ਸਟਰੋਂਗ ਮੂਵਮੈਂਟ ਪੰਜਾਬ, ਹਰਿਆਣਾ, ਪੱਛਮੀ UP ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ। ਇੰਨੇ ਲੋਕ ਸਭਾ ਦੇ ਹਲਕਿਆਂ ਨੇ ਜੇਕਰ 300 ਤੋਂ ਵੱਧ MP ਵਾਲੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਹਟਾ ਤਾ, ਉਹਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਹਟਣ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਹਾਰ ਮੰਨਣ ਵਾਸਤੇ ਮਜਬੂਰ ਕਰਤਾ, ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਗੈਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟਰੀ ਸਟਰਗਲ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਘੱਟ ਅਹਿਮੀਅਤ ਜਿਹੜੀ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੀ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਸਟਰਗਲ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਇਹਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਸ ਨੇ। ਪੰਜਾਬ ਹਰਿਆਣੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਰਿਵੈਲਰੀ ਦੀ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਕਰਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਵਾਲੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ, ਪਰ ਇਹ ਸਟਰਗਲ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਹਰਿਆਣੇ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਨੇੜੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ। RSS ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਹਿੰਦੂ ਤਵੀ ਫਾਸ਼ੀਵਾਦ ਦਾ ਏਜੰਡਾ ਸੀਗਾ, ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ ਸਾਰੀਆਂ ਸਿਆਸੀ ਧਿਰਾਂ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਗੋਡੇ ਟੇਕੀ ਬੈਠੀਆਂ ਸੀ, ਪਰ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਸ ਡਰਾਈਵ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਉਹਦਾ ਚੱਕਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਜਾਮ ਕਰਤਾ। ਤੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਜਨਤਕ ਜਥੇਬੰਦੀ ਹਾਂ, ਤੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਸਾਡੀਆਂ ਜਨਤਕ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਹੈਗਾ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਦੇਖੋ, ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਦਾ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਨੇ ਦੇਖਣਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਕਦੋਂ ਮੰਨਣਾ ਹੈਗਾ। ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਰਾਇਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਰਾਇਆਂ ਤੁਸੀਂ ਮੰਨਣੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਹੁੰਦਾ। ਲੋਕ ਤਾਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਬਹੁਤ ਪਛਾਖੜੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਆ, ਲੋਕ ਤਾਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਬਹੁਤ ਅੰਧ ਵਿਸ਼ਵਾਸਾਂ 'ਚ ਫਸੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਧਰਮ ਜਾਤ ਦੇ ਨਾਂ 'ਤੇ ਵੀ ਲੜਦੇ, ਤਾਂ ਉਹ ਲੜਨ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਜਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਗਾ। ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਾਹ ਦਿਖਾਉਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਲੋਕ ਇਸ ਸਿਆਸੀ ਨਿਜ਼ਾਮ ਤੋਂ, ਸਿਆਸੀ ਢਾਂਚੇ ਤੋਂ ਜਿਹੜੇ ਅੱਕੇ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਹੁਣ ਛੇਤੀ ਛੇਤੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਤਬਦੀਲੀ ਹੋ ਜੇ। ਇਸ ਮੂਵਮੈਂਟ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਇੱਕ ਚੇਤਨਾ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਉਹ ਪੈਦਾ ਕੀਤੀ ਕਿ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਜਿਹੜਾ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਸੈਕਟਰ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਿ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਪਟਿਆਲਾ ਦਾ 150 ਕਰੋੜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਰਜ਼ਾ ਸੀ ਉਹ ਸਾਰਾ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਲਾਉਣਾ ਮੰਨਿਆ। ਕੱਲ੍ਹ ਪਬਲਿਕ ਕਾਲਜ ਸਰਕਾਰੀ ਪਬਲਿਕ ਕਾਲਜ ਜਿਹੜਾ ਸਮਾਣਾ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਸਰਕਾਰੀ ਕਰਨ ਦੀ ਲੜਾਈ ਜਿਹੜੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਲੜ ਰਹੇ ਸੀ, ਕੱਲ੍ਹ ਉੱਥੇ CM ਚੰਨੀ ਨੂੰ ਅਨਾਊਂਸ ਕਰਨਾ ਪਿਆ। ਤੋ ਇਹ ਲੜਾਈ ਸਮਾਜ ਦੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਖੇਤਰਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ। ਤੋ ਇੱਕ ਸਮੁੱਚੇ ਇਕਨੋਮਿਕ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਇਹ ਮੂਵਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਬਣ ਰਹੀ ਸੀ, ਅਤੇ ਇਹਨੂੰ ਹਜੇ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਵਧਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝੇ ਨਹੀਂ ਗੱਲ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਆਹ ਮੁੱਦਿਆਂ 'ਤੇ
कोई कंपेन चला मुद्दे लागू करने की गल करता वोट पा दो पर यह जी कोई सियासी धर पंजाब के चोन मैदान च नितरी नहीं है फिलहाल जो साडा हर सियासी धिर प्रति होगा हर सियासी धिर प्रति साडा इको रवैया होगा वो की वादे करती है उहदे च किन्ने लारे आ ते किन्ने हकीकी आ हर वादे ते हर लारे की चीरफाड़ जिवें दूजियां सियासी धिरां दी हुंदी आ उस तरह इस सियासी धिर दी दे वादियां लारें की चीरफाड़ भी जिहड़ी करके लोकां सामने रख्या जाऊ तुसीं वापस आ जाणा ते वापस आ नूं कहिंदे पियो जो तुहाडी मीटिंग होई सी उदों फैसले होए सी मीटिंग विच वी ते आजादी उदों किउं तुसीं रोकिया उहनां नूं हुण तुसीं कहिंदे वापस आ जाणे नहीं रोकण नूं हर बंदा अपनी गल करन दे लई आजाद आ उहदी हर बंदे दी जिहड़ी हैगी आ सियासत दे विच जाण दा सियासत करन दा उहदा अधिकार हैगा असी भी अपील ही कर रहे हैं असी कि बांह खिंच के किसी वापस लिया सकते हैं साढ़े सत्कारयोग साथी ने असी कट्ठे मूवमेंट च लड़े है इस करके अभी तो अपील कर रहे हैं मैं एक एक चीज़ का थोड़ा जरूर साड़ी अपनी एक अंडरस्टैंडिंग है कि संयुक्त किसान मोर्चा या बत्ती जथेबंदियों का फोरम संघर्ष का फोरम है और इस संघर्ष के फोरम को बरकरार रखना चाहिए असी यदि एकता की राखी लिए हर संभव यतन करा जिहड़ा मित्र उन्होंने कहा कि साबका साथी साड़ी कोशिश है कि वह साबका कटिया जाए नालों असी एकता की राखी लिए यतनशील रहांगे सारे समय दौरान कि यह एकता बरकरार रहे और लड़ाई की जिहड़ी आस की किरण देश के लोगों के सामने आई है ये प्रफुल्लित होवे पूरे जी बात मतलब ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਪਾਵਰ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਜਮਾਤ ਕੋਲੇ ਅਤੇ ਜਦ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਫੋਰਮ 'ਚ ਨਹੀਂ ਉਤਰਾਂਗੇ ਤਦ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਸਲੇ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਕੀ ਉੱਥੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵਿਰੋਧ ਹੀ ਕੀਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਸੰਘਰਸ਼ ਹੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਰਾਹ ਸੰਘਰਸ਼ ਲਾਈਏ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੀ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਤਬਦੀਲੀ ਆ ਓਵਰਨਾਈਟ ਤਾਂ ਵਾਪਰਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਸੀਂ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਹੋਈਆਂ 'ਚ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਸ਼ੇਡਸ ਦੀਆਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੇ ਕੋਈ ਛੋਟੇ ਅਤੇ ਦਰਮਿਆਨੇ ਕਿਸਾਨ ਦੀ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਜਥੇਬੰਦੀ ਆ ਕੋਈ ਧਨੀ ਕਿਸਾਨੀ ਦੀ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਵੀ ਜਥੇਬੰਦੀ ਆ ਕੋਈ ਆੜ੍ਹਤੀਆਂ ਦੀ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਜਥੇਬੰਦੀ ਆ ਪਰ ਇਹ ਖੇਤੀ ਕਾਨੂੰਨ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਰੇ ਇਸ ਮਾਮਲੇ 'ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸੀਗੇ ਉਹ ਇਕੱਠੇ ਸੀਗੇ ਹੁਣ ਜਿੱਦਾਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਮੈਂ ਲੈਂਡ ਸੀਲਿੰਗ ਐਕਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਆ ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਸਹਿਮਤ ਹੋਣਗੇ ਅਤੇ ਅਸਹਿਮਤ ਹੋਣਗੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਿਆਸੀ ਮਾਮਲਿਆਂ 'ਤੇ ਜਦੋਂ ਸਹਿਮਤੀ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦੀ ਗੀ ਜਿਹੜੇ ਮਾਮਲਿਆਂ 'ਤੇ ਸਹਿਮਤੀ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਮਾਮਲਿਆਂ 'ਤੇ ਸਹਿਮਤੀ ਬਣਾ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਲੜਾਈ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ देखो अज असी अपील की आ कि वह वापस आने 15 जनवरी तक देखते हैं कि वापरदा इस करके सारिया चीज़ा देखते हैं अजे काफ़ी दिन पे ने तो 15 जनवरी में सारे मसलों पर असी मीटिंग जो विचार चर्चा करा देखो जो सांझा फैसला हैगा सब का कि वह सीगा जब तक खेती कानून खिलाफ़ लड़ाई चलती है खेती कानून रद्द नहीं हो जाते गे भी उन्ना समा BJP कोई सियासी सरगर्मी जिहड़ी आ उह नहीं करन देनी गी और असी ईवन के BJP असी किसी भी सियासी सरगर्मी नहीं करन दित्ती गी किरती किसान यूनियन ने इस मामले च लीड किया हैगा भावें किसी भी पार्टी की सियासी सरगर्मी सी मतलब नाम लैण की जरूरत नहीं तुसी सारे ने उस दिन कवर करते रहे हैगे आ अलग अलग थावां ते असी उन्होंने रोकते रहे भी जब तक दिल्ली मोर्चा तद तक चोणा नहीं तो इस करके जिहड़ा उन्हां दी सियासी सरगर्मी उन्हां दा सियासी विरोध तो रहना ही रहना BJP दा जिहड़ी उहदी कारपोरेट पक्षी नीति हैगी आ उहदा तो विरोध रहना ही रहना RSS की जिहड़ी हिंदी हिंदू हिंदुस्तान की नीति उहदा विरोध तो रहना ही रहना हैगा पर उन्हां नूं सियासी सरगर्मी नहीं करन देनी हर थां ते टकराव वाली स्थिति लैनी हैगी आ इह साडा फैसला नहीं है देखो रमन जी 32 किसान जथेबंदियां ताकतवर ने और वो ताकतवर रहन इसे वास्ते असी यतनशील रहांगे और उसे वास्ते असी जिहड़ी अपील कीती आ
कि जिहड़ा आ विच चोणां वाले मामले वाले पासे उधर गए हैगे आ, असीं चाहुंदे कि आपां शक्तिशाली रहीए, इकट्ठे रहीए, इकट्ठे जे रहांगे तां ही असीं जिहड़े ताकतवर रहांगे। दूसरी गल इहदे नाल जुड़ी हुई कि जे जिहड़े लोकां दे मसले आ उहदे ते जिहड़ा लड़ूगा लोक उहदे नाल होणगे। इस मूवमेंट च भी शुरू च देखिया बहुत सारे लोग जिहड़ा हिस्सा सीगा, जिवें VM सिंह बहुत वड्डा नाम सी पर इस मूवमेंट च उह दूसरी पोजिशन लै के बाद उहनां नूं कौन जाणदा बाद च जिहड़े जिहड़े लोग किसान मतलब लोगों के नाल नहीं खड़नगे, लोग उन्हां दे नाल नहीं खड़नगे। क्लीयर करो, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दा पंजाब दौरा उन्हें सवाल पहला कीता सी, ओह थोड़ा क्लीयर नहीं होया। इन्हां प्रोग्रामां दा तुसीं फिर विरोध करोगे या तुहाडी की अगे दी रणनीति रहेगी बीजेपी दे प्रोग्रामां दी या फिर दूजियां पार्टियां दे, पर मुख्य तौर ते बीजेपी, क्योंकि तुहाडे मसले हले वी पेंडिंग पे ने जो तुसीं तुहाडा रुक ही रहेगा। एक चीज बिल्कुल क्लीयर कि जो एक फेज ओवर हो गया बीजेपी नु असी कोई सियासी सरगर्मी करन तो रोकी है, ये फेज नहीं है, ये ज्वाइंट फैसला नहीं है। नंबर एक। नंबर दो, बीजेपी दे नीतियां दा जो भी कुछ वो करनगे उहदा सियासी विरोध जारी रहेगा, उहदे प्रति जागरूकता फैलावांगे। वह कल्ला बीजेपी ही नहीं, ओवरऑल जिहड़ा भी कोई इस कारपोरेट पक्षी न्यू इकोनॉमिक पॉलिसीज दे मॉडल नू जिहड़ा निजीकरण कर रहा है, जिहड़ा विश्वीकरण ते व्यापारीकरण दा पैरोकार है, जिस करके अज पंजाब च जिन्नी बेरोजगारी है, जिस करके लोग रुलदे फिरदे ने, कोई कॉन्ट्रैक्ट ते कोई किते है, ये सारिया गल्लां दी ओपोजिशन करांगे। जिहड़ा भी कोई इसका झंडा बरदार होगा उस प्रति जागरूकता भी फैलावांगे और संघर्ष का मैदान बीजेपी प्रति कोई सख्त रुख नहीं रहेगा, जो रहेगा सारे प्रति बराबर रहेगा, राइट। बीजेपी नूं सियासी सरगर्मी करन तों अगे रोकिया होया सी, जो फेज ओवर हो गया तो फिर वह उस तरह का विरोध नहीं हो, वो एक फेज मुकम्मल हो गया। जे असी कहीए कि पंजाब च असी फैसला यह किया बुला के चंडीगढ़ अपील की भी पंजाब दीआं कोई भी पोलीटिकल पार्टीज जिन्नी देर तक दिल्ली मोर्चा लग्या उन्नी देर तक कोई इलैक्शन कंपेन ना करन, वो फेज ओवर हो गया, वो अपनी चलाउणगे। मीटिंग एक चीज संयुक्त किसान मोर्चे की वह डेफिनेटली जिम्मेवारी है और उसनों संयुक्त किसान मोर्चा देख भी रहा, वो लीगल फाइट च असी बकायदा पैनल बनाया हुआ और खड़े हैं। 15 तरीक नूं इस दे उपर अगली गल भी करांगे, सुप्रीम कोर्ट च भी मामला जो पिछले समय च जो उत्थों की सिट की फाइंडिंग आई वो लीगल सैल वालों बयान भी जारी किया और इस 15 तरीक नूं लाजमी तौर पर मीटिंग च विचारिया जाऊगा। जिथों तक थोड़ा बाकी सवाल है, असी समझते हैं कि हाले असी उन्होंने साबका दे खिताब च नहीं पाते, तुसी उन्होंने साबका दे दौर च पाने, असी उन्होंने साबका दे खिताब च नहीं पाते क्योंकि 32 जथेबंदियां च ये फैसला होया सी, ये सवाल नू खुला छड़ दिता गया सी। असी अपनी पोजिशन क्लीयर करन लई तुहाडे सामने आए हैं और असी ये भी समझते हैं कि जिहड़ा कुछ जथेबंदियां वाले साथी इस मामले ते बहुत बयानबाजी कर रहे हैं, इतराजयोग बयानबाजी कर रहे हैं जिहड़ी कि इस दी यूनिटी नू हार्म कर सकती है, असी उन्हां नू कहिंदे कि वो इस तो ग्रेस करन और इस गल लई असी एकता लई यतनशील रहण दी गल भी कर रहे हैं। बाकी उन्हां दी फ्रीडम है, असी उन्हां नू अपील करदे हैं, वह अपील दे विच डेफिनेटली जे वह उस तरह का जाणगे संयुक्त समाज मोर्चा वाले उस तरह का कदम लैणगे, उन्हां दी इमेज डेंट हो कुछ भी हो जिहड़ा उहदे लई उह जिम्मेवार होणगे। असी अपनी पोजिशन थोनों क्लीयर की है कि असी इलैक्शन कोई उम्मीदवार नहीं दे रहे,
असी लोगों के पंजाब के लोगों के हकीकी मुद्दों पर कंपेन चलावे वो मुद्दों पर चलावे जिन्हों आने वाले समय से असी संघर्ष बिल्ड करा और कोशिश करा कि संयुक्त किसान मोर्चा इकट्ठा रहे एकता बरकरार रखने लिए यतनशील रहा। रविंदर जी थोड़ी जथेबंदी एक बड़ा सादा जिहा सवाल है कि थोड़ी जथेबंदी यह क्यों महसूस होंगे है कि जेकर संयुक्त किसान मोर्चे जो वखरिया हुई जथेबंदियां सियासत के उतर दी उन्होंने थोड़ी बहुत पावर भी आ जाती है तो वह नुमाइंदगी नहीं कर रही किसानों की या मजदूर की नुमाइंदगी नहीं कर रही उही काम तुम करना उही वो करे क्योंकि वह वक्रे तो लगता है कि बाकी सियासी लीडर वाग ही बन जाएंगे थोड़े मन के शक नहीं मैं इस करके भी कौन कितने जाऊँगा बेसिकली एक सवाल है कहना चाहते हो नहीं कुछ करो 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 मैं एको गल कहनी चाहना असल सवाल इतने नीतियां का सिर्फ एक एम एल ए नहीं दूजा बन जूगा सत्ता दे कोई होर नहीं कोई होर आके बह जूगा इस नाल कोई फर्क नहीं पैंदा असल क्वेश्चन इस मुल्क च बुनियादी तौर पर नीतियां का है। हरे इनकलाब दे खेती मॉडल जिहड़ा कारपोरेट पक्षी सी जिसने पंजाब दी ए स्थिति कीती जिस करके कर्जा भी है जिस करके खुदकुशी भी है जिस करके साडा पौन पानी जहरीला धरती बीमार है साडी इहदा बदल की है जी जो इलैक्शन कंपेन चल रही है वह खोखली है बुरकियां दी सियासत हो रही है बदल हकीकी रूप च की होवे की है पार्टियां कोले सानू तां हाले तक नज़र नहीं आ रहा कुछ भी इस करके असी पंजाब दे लोकां दे हकीकी मुद्दे वो लेके चले हैं और शायद इन्हां मुद्दों नूं असी सेंटर स्टेज पर लियाना चाहते हैं जे इहदे ते आउणगे हो सकदा पार्टियां नूं भी इस गल लई कुछ सोचना पवे जां कुछ होर सोचना पवे इस करके असी हकीकी मुद्दे जिहड़े रीयल रूप च लोकां दे मुद्दे ने सानूं बुरकियां नहीं चाहीदियां सानूं हरे इनकलाब दा बदलवा मॉडल की है दसण की मॉडल है उन्होंने कोल वो पंजाब की बेरोजगारी खत्म करने लिए कि निजीकरण दी नीतियां नूं रद्द करनगे जिहड़ियां कारपोरेट नूं इत्थे लिया रही हैं कि वो पंजाब की एजुकेशन ते हैल्थ का सरकारीकरण करनगे अज हैल्थ जिहड़ा सिस्टम है 5-star जिहड़े होस्पिटल ने आम लोगों की पहुँच तो बाहर हो चुके हैं कि वो करनगे इस मामले ते पंजाब दे पोलिटिकल स्पैक्ट्रम दे विच सानूं हाले तक कोई गल नज़र नहीं आ रही इस गल नूं असीं उभारना चाहुंदे हां और यह गल असीं लैके जावांगे जिहड़े रीयल इशूज ने लोगों के असी समझते हैं कि साड़ी सोसाइटी प्रति एक जिम्मेदारी है उसनों नभावांगे असी की नतीजे निकलते हैं की नहीं निकलते ये भविख ते होगा असी अपनी जिहड़ा हा दा नारा मारन लिए कंपेन जरूर लैके जाए देखो जदों कोई आऊगा सामने उदों देखांगे असी उहदा पार्ट नहीं आ जदों उह कोई लियाउणगे सामने उस पार्ट पहलू तो देखांगे कि उह एंटी कारपोरेट होऊगा सवाल इह है इस देश दे विच हरे इनकलाब दा जे मॉडल रद्द करना आ नवा कुदरत ते हंडा किसान पक्षी मॉडल लियाउणा नहीं बिल्कुल नहीं मैं व्यापारी वर्ग नूं नहीं असी इस देश दे विच उह सारे हिस्सिआं दी गल जे कहना होवे तां असीं पंजाब दी बेरोजगारी नूं जदों खत्म करन दा सवाल लियाउंदे आ तां उहदे च असीं छोटे दुकानदार ते व्यापारी वर्ग दे हिसाब नाल वी अपनी गल लैके जावांगे असीं पंजाब दे इलैक्शन कंपेन च जिहड़ी आ सारी असीं लोकां दे मुद्दे उभारने आ कल्ले किसान मुद्दे नहीं पंजाब दे लोकां दे मुद्दे सामने रखांगे असीं और उस ते संघर्ष दी भावना लियावांगे जदों संयुक्त समाज मोर्चे दा कोई डाकूमेंट आऊगा उदों देखांगे बिना शक के होना चाहिए ये तो सारिया पार्टियां कहिंदियां जो वह बनाएंगे तो उदो देखांगे सारे इस गलों भजते हैं सारे भजते लीगल डाकूमेंट तो बन जूगा तो जो लीगल सिस्टम आ जिते 50-50 साल केसों का फैसला नहीं हुंदा गा एक बंदे नूं किसी ने लीगल डाकूमेंट च नौकरी का वादा करता किसी पार्टी ने नौकरी दिती नहीं वह कोर्ट च चला जाऊगा मैं खुद लॉ का विद्यार्थी होने के नाते ये समझदा कि इत्थे अदालतों के बफोर स्टोव घोटाला देख लो राजीव गांधी दे समय का सीगा राजीव गांधी भी चले गए गवाह भी चले गए सारे चले गए तो उदू बाद फैसला आया इतने लॉ तुसी वादा करके की करोगे 4 crore तो उपर केस तो इतने अदालतों च पेंडिंग पै रहे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कह रहे हैं इतने तो जज ही नहीं उन्ने है ठीक है ये पूरे का पूरा ढांचा ही अजिहा कि तुसी कित्थे भी जाके तुहानू न्याय नहीं मिल रहा है हर चीज़ नू रीयल रूप च देख रहे हैं जे इच जे रीयल नहीं है तो तुसी दसो हर चीज़ नू रीयल रूप च देख रहे हो
फैसले नाल होया हुआ मामला कुछ साइबर स्पेस जिदे च वेबिनार करन लई जां मैसेजिंग करन लई ओह असीं आप ही पैकेज खरीदे ने ओह पैकेजां दी पेमेंट होई हुई है बकायदा रूप च 32 जथेबंदियां दी ऑलरेडी इक ऑडिट कमेटी सी लास्ट मीटिंग च उन्हूं कहा कि अपना प्रोसैस तेज करो ऑडिट का और उस तो बाद जो ये सारा हिसाब किताब ऑडिट दे प्रेस तो बाद सब लई जनतक हो जाना 32 जथेबंदियां च तां इह दित्ता गया सब लई जनतक हो जाना उदों तक यही पोजिशन है ये 32 जथेबंदियों की पोजिशन वो थोड़े सामने मैं रखती हूँ जोड़े लोग बयानबाजी कर रहे हैं उन्होंने बेनती है कि वह मोर्चे के फैसले की जी 32 जथेबंदियों के फैसले का सन्मान कर और इस तरह की बयानबाजी तो गुरेज़ कर।